Today we will discuss about the solution and the nature of a pair of linear equation. Means for which condition a pair of linear equation are intersecting, coincidence or parallel, and how many solutions these pair of equations have. तार कंडीशन हूँ फास्ट आम तो प्रीवियस क्लास में पढ़ी आमर फॉर्मा स्टैंडर्ड फॉर्मेट रोची a1x plus b1y plus c1 equals to 0 for first equation. For second equation रोची a2x plus b2y plus c2 equals to 0 equation 2. सो आमर फास्ट आसला कौन इंटरसेक्टिंग पे कौन कंडीशन आसो आर सब कोएफिशिएंट ऊपर डिपेंड कर कौन सब आम जापर द नेचर. फास्ट है इंटरसेक्टिंग पे कौन कंडीशन आम हम कंडीशन हम a1/a2 नॉट इक्वल टू b1/b2 मैं तुम a1/a2 b1/b2 सहित सामान हम ना. तापर यदि इंटरसेक्टिंग करछि माने तार सॉल्यूशन केतना होछि गोटे सॉल्यूशन तार आसीबो ता कहा जो यूनिक सॉल्यूशन मतलब गोटे चलो इंटरसेक्टिंग माने केमती दे लाइन तमरो ए गोटे लाइन हला आ गोटे माने ए लाइन हला इंटरसेक्टिंग हला एटा तमरो गोटे सॉल्यूशन एटा कहला यूनिक सॉल्यूशन हला इदी धारा तमरो लाइन. सेकंड कंडीशन कोन होछि कोइंसिडेंस कोइंसिडेंस माने कौन होची ता कंडीशन कौन हो a1/a2 इक्वल्स टू b1/b2 इक्वल्स टू c1/c2 माने तुम सब समान हो जिवो माने a1/a2 तुम जो बाहर करियो फास्ट b1/b2 जा बाहर करियो c1/c2 जा बाहर करियो सब समान वैल्यू आसीबो. जदि समान वैल्यू से सॉल्यूशन कौन होची इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन. लाइन केमती रहिबो गोटे लाइन ऊपर आ गोटे लाइन तुमरो एटा फर्स्ट लाइन तार ऊपर गोटे सेकंड लाइन रहिबो हैला एटा इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन माने गोटे कोइंसिडेंस जोटा हम कहूचे कोइंसिडेंस हेला गोटे लाइन ऊपर आ गोटे लाइन रहिजो. थर्ड कंडीशन कोन होची पैरेलल कोन हो कंडीशन a1/a2 इक्वल्स टू b1/b2 नॉट इक्वल्स टू c1/c2 तो पैरेलल है कंडीशन. पैरेलल है माने केमती का जानिचे एमती का दीटा लाइन केबे टच करबे जेतल दीटा लाइन टच करूना तार कॉमन किसी रहबन माने ताकर सॉल्यूशन किसी नाही माने कॉमन पॉइंट किसी नाही माने सॉल्यूशन नाही. सो नो सॉल्यूशन. एग्जांपल x plus y equals to plus 5 equals to 0 2x plus 3y minus 4 equals to 0. हम जाने a1 है 1 a2 है 2 चेक करिबा a1/a2 a1 है 1 a2 है 2 b1/b2 केमती बास देखिबा 1/3 देखो हम फास्ट को पाई गले कोन a1/a2 वैल्यू समान हो नाही b1/b2 सहित. सो एटा हला तमरो इंटरसेक्टिंग बा तो सॉल्यूशन जदि पचार थिबो यूनिक सॉल्यूशन एई बला हम सब जिंस चेक करि परिबा. ओके.